राधे राधे। हम कढ़ाई में मक्खन गरम करेंगे। इसमें हम डालेंगे अपनी कटी हुई सब्जियां, बंद गोभी, शिमला मिर्च और गाजर। इन्हें हम 30 सेकंड के लिए सौते कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे नमक, काली मिर्ची, रेड चिली फ्लेक्स और अब हम इसमें डालेंगे ऑरिगेनो और 30 सेकंड इसे हम मसाला डालने के बाद थोड़ा सा मिलाएंगे और निकाल लेंगे। हमारी सब्जियां सौते हो गई हैं। अब हम कढ़ाई में करेंगे मक्खन गरम। इसमें डालेंगे हम 1 चम्मच मैदा और इसे हल्का सा भून लेंगे। अब इसमें डालेंगे हम थोड़ा थोड़ा करके दूध और इसका अच्छा गाढ़ा घोल बना लेंगे। इसमें ध्यान रखिएगा इसमें कोई गांठें ना पड़े। अब ये हमारा जो बैटर है वो अच्छे से उबलने लगा है। इसका एक अच्छा घोल बन करके तैयार हो गया है। अब ये हमारी व्हाइट सॉस तैयार हो रही है। इसमें हम डालेंगे चिली फ्लेक्स, काली मिर्ची का पाउडर, नमक और ऑरिगेनो। अब हम इसे मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे अपनी पसंद का कोई भी चीज़। अब हम इसमें जब ये अच्छे से उबलने लगा है, चीज़ मिक्स हो गया, अब इसमें हम अपनी सब्जियां डालकर मिला लेंगे और 1 कप डालेंगे उबली हुई मैक्रोनी। अब हम इसे इसमें 5 मिनट तक हल्की आंच पर पका करके तैयार करें। प्लीज़ सब्सक्राइब।